A few moments later. कहाँ जाना नान जरा के ये चला अपना चिता वर्ष मनाने। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। आज करीब यहाँ पे 2-3 महीने बारिश हुई है, तब से यहाँ पे बारिश नहीं हुई। बाकी आप यहाँ पे आसपास हर जगह बारिश हो गई है। यहाँ पे मुश्किल से 5 से 7 इंच बारिश हुई है और तभी के तभी यहाँ पे धूप निकल चुकी है। ये यहाँ पे हाल यहाँ पे बिल्कुल बारिश नहीं होती है। यहाँ पे थोड़ी बहुत देर बारिश हुई, उसके बाद यहाँ पे बारिश रुक गई और बहुत से यहाँ पे कड़क धूप निकल चुकी है, आप देख सकते हैं। आगे ना आगे तो क्या सलाम वहाँ पे ना कहाँ पे ना आया? स्विमिंग पूल पे। चल बढ़िया है। ये देखो अभी
कैसी लग रही कुकड़ी? तो यहाँ पे बैठ के खाना आराम से आगे खा रहा हूँ। क्या हुआ शर्म लग रही है ऐसे बैठ कर खा आराम से या कच्ची खा रहा हूँ? बता फिर, ये कच्चे तो लाया। चल सही है खाओ। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ ले ली कुकड़ी, कैसे लग रही? अच्छा अच्छे तरीके से भून कर दी उसने। चलो सही है। अकेले अकेले मौसम का मजा लगेगा। बाहर बारिश हो रही है, थोड़ा बारिश हो रही है। कुकड़ी खाने का मजा ओहो तुम कुकड़ी का मजा ले रहे हो अकेले अकेले? चलो सही है, खाइए कुकड़ी।